जैसे ही जुकाम शुरू हो तो हमें उस पर ध्यान देना चाहिए, क्योंकि अगर ध्यान न दिया जाए तो कफ बढ़ जाता है, छाती में दर्द रहने लगता है, सांस लेने में कठिनाई होने लगती है। तो इसके लिए मैं आपको एक आज बहुत ही अच्छी रेमेडी बताऊंगी जो 100% इफ़ेक्टिव है। तो हमें इस रेमेडी को बनाने के लिए हल्दी, अजवाइन और गुड़ चाहिए। तो इसके लिए हमें लेना है 1 गिलास पानी और उसको हमें गैस पर रखना है और उसमें हमें 1/4 चम्मच हल्दी डालनी है और 1/4 चम्मच अजवाइन का पाउडर और थोड़ा सा गुड़ टेस्ट के अनुसार, और इसको पकने के लिए रख देना है। जब ये पककर आधा हो जाए तब हम इसको छान लें और चाय की तरह सिप सिप करके इसको पीना है। हल्दी चूँकि एंटीबायोटिक होती है और अजवाइन इन्फ्लेमेटरी होती है, तो ये हमारे गले में होने वाले कफ और सूजन को बहुत जल्दी ख़त्म कर देती है।